Yes. So let us start with forms of verb. So better forms of verb will be doing in the virtual class today. I'll not be sending you this separately in WhatsApp group. Right? Okay. So let us start. Page number 92, everybody will open. The first word that we have on page number 92 is lend. Right? So lend ka simple past, yani ki first form of the verb is lent, and the past participle, that is third form of the verb, is lent. Now again I am making you recall ki first form is the present form, right? Second form is called the simple past form, and third form is called the past participle form. Okay, so the first word that we have is lent. Can anybody tell me the meaning of this word lent? Is there anybody who knows the meaning of the word lend? I think I've discussed this word earlier also. Yajat. Yes, Yajat. Yes, good morning, Yajat. Beta boliye. Mam, lend ka matlab hota hai kisi koi cheez thodi der ke liye lena. Lena? Lena ya dena? Achha, then Yajat, what is borrow? Borrow karna is lena and lend karna is dena. When you need something and I say ki chalo thodi der meri use kar lo cheez, to I am lending you that thing, right? Kisi ko jab aap use karne ke liye thodi der ke liye koi cheez dete ho, wo lend karte hain aap. Aur jo person le raha hoga wo kya kar raha hai, usse borrow kar raha hai, right? So lend and borrow. Clear to everyone? Okay, please keep yourself muted. Better somebody is unmuted. Okay, let us move to the next word. The next word is let. Let will remain let and let only. Let means, who'll explain this word let? It is very simple. Yes, Hiteshi. Let. Sunita Rani. Who is this child with the name Sunita Rani? Bete, why don't you rename yourself? Hanji. Hiteshi, can you tell me what does this mean, let? Ma'am, let means ma'am, jaise hum bolte hain let us go ki chalo like chalo hai na ma'am, in this sentence let means ki chalo hum chalte hain. Yes, let is actually used with a phrase. Wo akela use, matlab uska meaning clear nahi hota. So hum usually usko kisi words ke saath, jaise Hiteshi ne example ke saath diya, hum isi tarah samjha sakte hain. Let us do this. Ki chalo hum ye kaam karte hain. Let us go for a walk. Okay, so this word is let. And the third word that we have is light. So light can be lit also. And you can write lighted also. So can anybody explain me light as a verb ka meaning kya hota hai? It is a noun also. I think we have done this word somewhere. Light is a noun also, but here light is a verb. So can you tell me the difference between the two? Light as noun and light as verb. Jabjeet, can you tell me bete? Unmute yourself quickly. Can you tell me the difference between light as noun and light as verb? Very nice, Abjeet. Hanchi beta. Yes. Achha, light as noun ka. Boli beta. Ma'am, light as noun ka matlab hota hai roshni, aur light as verb ka matlab hota hai. रोशनी करना या किसी चीज को जलाना भी बोलते हैं. वी से लाइट द कैंडल. ठीक है, कैंडल को जला दो. ठीक है, सो हियर इट वुड बी लाइट एज वर्ब. अदरवाइज एज जबजीत टोल्ड कि लाइट एज नाउन का मतलब होता है रोशनी. ठीक है, जो ट्यूबलाइट्स हैं. ठीक है, लाइट है रूम में. क्या है रूम में? लाइट है. सो इट इज रोशनी. सो इट कैन बी यूज बोथ एज नाउन एंड एज वर्ब ऑल्सो. राइट, ओके. एक्सक्यूज मैम, फिर हम कुछ कहते हैं मैम, फिर हम कहते हैं जैसे टोमेटो इज लाइट इन वेट, तो मैम वो वाला नहीं आएगा यहाँ पे. अच्छा, चलो ठीक है, ओके, वेरी गुड. आपने ये बोला है, चलो टोमेटो इज लाइट इन वेट. तो ये मुझे बताओ जरा, यहाँ पे लाइट क्या बन रहा है? निर्वाण, व्हाट डू यू थिंक लाइट हियर इज? व्हिच पार्ट ऑफ स्पीच इज इट? टोमेटो की क्वालिटी बता रहा है ना ये. टोमेटो कैसा है? टोमेटो इज, यस. सो लाइट कैन बी यूज्ड
very good. Light can be used as noun, it can be used as verb, and it can also be used as an adjective. The feather is very light. Feather जो है होता है वो पता है ना आपको कि feather जो birds के feather होते हैं कितने lightweight होते हैं ना? So it hair light would be an adjective. Asis, whom are you talking to, बेटे? Asis, whom are you talking to? Pay attention, बेटे. Next word is lie. L I E lie. Now who will explain this word lie? I'm gonna tell. यहाँ पे जो lie है ना, just a minute. यहाँ पे जो lie है मुझे उसका meaning चाहिए. Okay? जपनीत मैम, यहाँ पे लाई का मतलब होता है कि जैसे झूठ बोलना. ओके, जपनीत जरा आगे देखो. इसके लाए, ले, लेन. लुक एट द फॉर्म्स ऑफ वर्ब. अब बताओ मुझे. ओके मैम, इसका मतलब होना है जैसे जो हैन होती है वो अपने एग्स को ले करती है. द हैन लेज एग्स. ओके, लेज एग्स, ठीक है. ओके, बट क्या यहाँ पे ले एग फर्स्ट फॉर्म हमारा जो है वो लाए है, एल आई ले नहीं है. सो जो आप बोल रहे हो ना द हेन लेज एग्स, तो वहां पे ले वर्ड जो है वो फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब है, लेकिन यहाँ हमारा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब लाए है, ले नहीं है. सेकंड फॉर्म बन रहा है इसका ले. मैम कैन आई टेल? नहीं नहीं, डोंट स्पीक लाइक दिस. यस जपनीत, कैन यू ट्राई अगेन और शुड आई गिव इट टू समवन एल्स? मैम आई नो मैम, जैसे जैसे कोई चीज फ्लोर पे पड़ी होती है. हाँ, पड़ी होती है. आप भी लेटे होते हैं ना बेड पे, तो उसको भी लाए करना बोलते हैं ना. डोंट लाए ऑन द बेड, है ना. आई पॉइंट यू आउट ना, समटाइम्स सम स्टूडेंट्स आर लाइंग ऑन द बेड, तो मैं बोलती हूँ ना डोंट लाए ऑन द बेड, गेट अप, राइट. सो यहाँ पे जो लाए है वो है लेटे होने वाला, राइट. सो लाए, सेकेंड फॉर्म इज ले एंड द थर्ड फॉर्म इज लेन. Right? So you need to learn this because ये थोड़ा सा confusing होता है. Okay, यहाँ पे इन्होंने सिर्फ हमें एक ही लाए दिया हुआ है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे लाए, झूठ बोलने वाला लाए को लेती हूँ, फिर क्या बनेंगी उसकी forms of verb? वो that is not given here. हमने अभी कल ही किया है ना उसमें पिनोकियो वाले चैप्टर में, lie can be used as noun as a verb also. So if I say lie, झूठ बोलने वाला जो लाए होता है वो verb का आपने forms of verb बतानी. Who'll tell me? ध्रुविका, can you try बेटे? मैम लाइक, मैम जो हमने पिनोकियो में लाइक किया था झूठ बोलना, झूठ बोलने वाले लाइक की मुझे फॉर्म्स ऑफ वर्ब बताएंगे आप? मैम सॉरी मैम, बट आई डोंट नो. फाइन, इट्स ओके. अच्छा, अगर मैंने बोला उसने मुझसे झूठ बोला, ध्रुविका, अगर मैं कहती हूँ कि उसने मुझसे झूठ बोला था, ठीक है, तो फिर इसका जरा बताना मुझे इंग्लिश में ट्रांसलेशन बेटे. मैम प्लीज रिपीट. मुझसे झूठ बोला था, पास्ट टेंस में अगर मैं बोल रही हूँ तो आप क्या बोलोगे इसको? जरा इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट कीजिए. कम ऑन, यू कैन ट्राई एट लीस्ट. शी इज लाइंग मी. ओके, वेरी गुड. शी इज लाइंग टू मी होता है, शी इज लाइंग टू मी, मुझसे झूठ बोल रही है. मैंने कहा उसने मुझसे झूठ बोला था. Okay, Nidhima, can you try the answer for this? She laid spelling me. Nidhima, spelling boli bete. L-I-E-N. No, वो तो ले, वो वाला लाए हो गया जो मैंने अभी बताया, लेटने वाला लाए. अभी मैं लाए बोल रही हूँ, झूठ वाला लाए. भुव्या, yes भुव्या बेटे, you want to tell the answer, tell me. भुव्या बेटा, बी क्विक प्लीज. यू रोट योर नेम राइट भुव्या इन द चैट बॉक्स फॉर द आंसर. मैम मैं, या आई सॉ योर नेम इन द चैट बॉक्स. डोंट यू वांट टू टेल द आंसर? मैम लाई मींस लाई का बताना है ना, लाए के फॉर्म्स ऑफ बताने, फॉर्म्स ऑफ वर्ब बताने हैं, लाए जो झूठ बोलने वाला लाए होते. जल्दी से प्लीज, यू आर वेस्टिंग अ टाइम. ओके मैम, यस. She say lie to me. वो तो noun हो गया. She said a lie to me. उसने मुझे एक झूठ बोला. That is a noun here. Okay, now will tell me. Japnur, quickly. Japnur, फटाफट से बताएगा. Japnur, listen to me with it. जल्दी बताइए please. Good morning, ma'am. Good morning. She said a lie to me.
अच्छा जपनूर, शी सेड अ लाई टू मी. यहाँ पे लाई नाउन है, मैंने बोला लाई एज वर्ब बताना है. कम ऑन, यू आर टेकिंग अ लॉन्ग टाइम. हु विल टेल मी? नो, स्टे के साथ. कैन आई टेल? यस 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 सितेशी, आई थिंक इट वाज यू. यस सितेशी. मैम शी लाइड टू मी. वेरी गुड. व्हाट आर द स्पेलिंग्स ऑफ लाइड? वेट मैम, एल आई ई डी. यस, जो झूठ बोलने वाला लाए होता है उसकी फॉर्म्स ऑफ वर्ब बनती है लाए, लाइड, लाइड. शी लाइड टू मी, उसने मुझसे झूठ बोला. सो उसका पास्ट टेंस होता है लाइड, एल आई ई डी, राइट. यहाँ जो लाए दिया हुआ है आपकी बुक में वो कौन सा दिया हुआ है? वो लेटने वाला लाए दिया हुआ है. सो दोनों वर्ड्स सेम है, आई मीन उनका स्पेलिंग सेम है. दोज आर होमोनिम्स, लेकिन उनके जो फॉर्म्स ऑफ वर्ब होंगे वो डिपेंडिंग ऑन द सेंटेंस डिफरेंट होंगे, राइट. ओके बेटे, so the third one is next one is live. Live, so everybody knows it is very simple. Live, lived, lived. Please look at your books, everybody. You don't look need to look at the screen. Abhi book mein dekhenge when I am reading. Next is lose, L-O-S-E, lose. Lose, lost, lost. Okay, so this word we have done in make sentences somewhere. Lose or lose mein humne difference kiya tha. L-O-O-S-E, lose, is, what is that? That is an adjective. और ये L-O-S-E, lose जो होता है, that is when you lose something, जब आपसे कोई चीज़ गुम हो गई है, ठीक है? So it would be lose, lost, lost. Next is make, made, made. These are simple words, you know the meaning. Marry, married, married. Now because this word is ending with Y, तो यहाँ पे I-E-D लग गया साथ में. Mean, mean, meant, meant. Can anybody tell me the meaning of this mean word here as a verb? Mean word, yahan pe jo use ho raha hai as a verb, uska meaning bata sakta koi mujhe? Quickly, nobody? Write your name in the chat box, those who want to tell. Yes, nobody's interested. Nirvana? Yes, Nirvana. Mean. यहाँ पे मीन का मीनिंग बताएंगे मुझे? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड मीन हियर? यू कैन आल्सो टेल विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल. निर्वाणा? यस बेटे. यस मैम. हाँ जी बेटा, व्हाट इज द मीनिंग हियर? मीन वर्ड का क्या मीनिंग है इस वर्ब का? मैम मीन का मैम मीन का मतलब तो मतलब हाँ, आई डोंट मीन दिस, मेरे कहने का ये मतलब नहीं था, ठीक है? तो यहाँ पे mean would be a verb, right? Okay, बेटे, still some cameras are off. Next is meet. Meet means मिलना. So meet, met, met. Pay, pay करना किसी को, कोई भी चीज देना, ठीक है? So pay, paid, paid. Next, put. Put will remain same. Put, put, put. Read, yes. Now who'll read this for me? Neha, जरा please read के forms of verb read करके बताइए मुझे. तीनों फॉर्म्स ऑफ वर्ब प्लीज रीड आउट. यस मैम. हां जी नेहा, बोलिए बेटा, रीड के फॉर्म्स ऑफ वर्ब रीड करके बताइए मुझे. ओके मैम. रीड, रीड, रीड. वेरी गुड. ओके, म्यूट योरसेल्फ. गुड. वेट, नाउ आई वुड लाइक गुशान, अनम्यूट योरसेल्फ नाउ. आप बोल के दिखाइए बेटा मुझे तीनों फॉर्म्स ऑफ वर्ब इसके. Unmute yourself, Gushan, you're muted. मैंने अभी अभी जान किया था, मेरे पापा को काम था, तो मैंने. आपने अभी अभी नहीं किया गुशान. I have been looking you from the last 5 minutes. I am asking you. Listen to me. आपने अभी join किया ना? Listen to me. गुशान, listen to me बेटे. Read word जो है उसके forms of verb read करके बताइए जरा मुझे तीनों book में से. Page number 92 पे. वैसे you were there. Yes. Read word के forms of verb read कीजिए जल्दी से. क्या होते हैं? 92 पेज. Read, reading, read. आगे बोलिए. Reading. मैंने past मैंने continuous वाला मना किया आपको पढ़ने से. हाँ जी आगे बोलिए. Read. Come on, you just have to read from there. Read. Very good. Okay. Now, Falika, jaldi se padhiye aap. Quickly. Unmute yourself. So
गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग. जल्दी पढ़िए फलिका. मैम रीड रेड रेड. वेरी गुड. एक्सीलेंट. Read red red. This thing I have told you at least 4-5 times during our virtual classes that read जो word है उसकी second or third form के spellings नहीं change होते हैं but the pronunciation is changed. उसकी pronunciation change हो जाती है. It becomes read red red. हम उसको red बोलते हैं. Read दोबारा नहीं बोलते हैं. But red means R-E-D red नहीं करना. Spelling वही रहेंगे but only the pronunciation changes. Now keep this thing in mind next time. Neha, Gurshan, मैं आपसे दोबारा पूछना ये चीज. Okay. Next is ride. Ride करना. You're riding a horse. You're riding an elephant. कोई भी आप ride कर रहे हैं किसी पे या that will be ride as verb. ठीक है. So ride, rode, ridden. Ridden में double D आएगा. Okay. Take care of this thing. Ride as verb as noun क्या होता है? Yes. Bhuvya, what is ride as noun? जल्दी से बताइए मुझे. भुव्या अनम्यूट योरसेल्फ क्विकली बेटे. जल्दी से. व्हाई योर कैमरा इज ऑफ. पहले मुझे बताइए. राइट रोड रिडन. व्हाई योर कैमरा इज ऑफ. टेल मी दैट थिंग. राइट रोड रिडन. मैंने क्वेश्चन क्या पुट किया आपसे. एंड भुव्या नाउ आई डोंट वांट टू सी योर कैमरा ऑफ. दिस इज माय वार्निंग बेटे टू यू लास्ट फॉर द लास्ट टाइम. आई एम आस्किंग यू राइड एज नाउन क्या होता है. व्हाट इज राइड एज नाउन. मैम राइड के राइट. I think I'm audible. Ride. Ride as noun क्या होता है. हाँ जी. Ride. Road. Road ridden. वो भी आपको मेरा question नहीं समझ आ रहा है. Yes. मैम sentence put करना है. हाँ जी. As a noun बताइए मुझे. I ride at a horse tomorrow. All right. Fine. I'll ride at a horse tomorrow. Very nice. ये बहुत अच्छा sentence बनाया आपने. Jasnoor, बेटे ride as noun क्या होता है? What is ride as noun? Jasnoor. Good morning, ma'am. Good morning, बेटे. जल्दी बताइए. Please, we don't have time. Ride as noun क्या होता है? Very good. हमने ये वर्ड किया हुआ है आई थिंक. राइड्स जो आप लेते हैं पार्क में जब आप जाते हैं वह राइड्स होती हैं. झूले होते हैं. सो दैट इज राइड एज नाउन. सिंपल राइट. ओके. रिंग रिंग रैंग रंग. ठीक है. जब कोई चीज रिंग करती है बेल रिंग करती है तो दैट इज अ वर्ब. नेक्स्ट वर्ड प्लीज लुक एट योर बुक्स एवरीबॉडी. नेक्स्ट वर्ड इज राइज. राइज रोज रिजन. राइज करना मतलब कोई चीज जब ऊपर की तरफ आती है उसे बोलते हैं राइज कर रहे. सन राइजेज ना. सन राइजेज इन द ईस्ट राइट. सो उसका हो जाएगा राइज रोज रिजन. नेक्स्ट इज रन. रन रैन रन. ओके. सो दीज आर वेरी सिंपल वर्ड्स. नेक्स्ट इज से. से आपको पता है. से सेड सेड. सेम इज बोलना. सी सी सॉ सीन. नाउ सॉ जब आप लिखेंगे तो मेक श्योर दैट यू डोंट पुट अ put an o there. saw ko hum saw o mein pronounce karte hain lekin a hota hai wahan pe right. so see saw seen. next is sell. sell you know bechna koi cheez. sell sold sold. next is send. send koi cheez bhejna. send sent sent. next word is set. set will remain again the same. set set set. the sun sets in the west right. ye wo wala set hai. set ho jana. नेक्स्ट इज स्यू. स्यू करना मीन्स कोई चीज स्टिच करना. स्यू करते हैं ना. स्यू स्यूड स्यून. स्यू स्यूड स्यून राइट. ओके. सो ये थोड़े से जो कुछ डिफरेंट से वर्ड्स हैं अच्छे से लर्न करना है आपने. नेक्स्ट इज शेक. शेक करना. यू शेक द थिंग्स. ठीक है. आप शेक्स बनाते हैं. एक शेक बनाते हैं जो शेक आप पीते हैं वो शेक हो गया नाउन. लेकिन यहाँ शेक करना मतलब मूव करना किसी चीज को. सो दैट इज अ वर्ब एंड इट वुड बी शेक शुक एंड शेकन. नेक्स्ट वर्ड इज शाइन. शाइन करती है जब कोई चीज. ठीक है. इट इज अ वर्ब. शाइन शोन शोन राइट. सो द सन शोन ब्राइटली इन द स्काई राइट. नेक्स्ट इज शूट. शूट करना. ठीक है. विद द हेल्प ऑफ अ गन. सो इट वुड बी शूट शॉट शॉट. नेक्स्ट वर्ड दैट वी हैव इज शो. शो मीन्स कोई चीज दिखाना. शो शोड शोन
Now you have to be very careful. Show, showed and shown. जब हम has और have use करेंगे उसका shown आएगा, ठीक है? I have shown my doll to everybody. तो I have means third form आएगा. Have के साथ या had के साथ या has के साथ third form आता है. Okay. Next is shrink. Shrink करना. Can you tell me the meaning of the word shrink? Yes. Piyush Bhardwaj. Mam, क्या कहते हैं? Wait. Piyush Bhardwaj. Yes, Piyush. Are you there, बेटे? मैम किसके साथ थर्ड फॉर्म आता है? Has, have, had के साथ थर्ड फॉर्म आता है बेटा. परफेक्ट जो टेंसेस होते हैं हम कर चुके हैं आई थिंक. पीयूष प्लीज टेल मी क्विकली व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड श्रिंक. पीयूष आर यू देयर इन द क्लास और यू आर जस्ट यस. हां जी व्हाई वाज योर कैमरा ऑफ? पहले टेल मी द रीजन. पीयूष व्हाई वाज योर कैमरा ऑफ बेटे? मैं मुझे जो काम है इसलिए मैंने बंद किया. अच्छा जिसको कोल्ड होता है वो कैमरा ऑफ करके रखता है. व्हाट इज दैट लॉजिक बेटे? यू हैव अ हैंडकरचीफ इन योर हैंड. नो डोंट स्विच ऑफ योर कैमरा एंड टेल मी द मीनिंग ऑफ द वर्ड श्रिंक. श्रिंक वर्ड का मीनिंग बताइए जल्दी से क्विकली पीयूष. मैम सिकुड़ना, श्रिंक हो जाना, छोटा हो जाना. ठीक है आपके कपड़े श्रिंक हो जाते हैं ना कई बार, वूलन हम कहते हैं, तो श्रिंक हो गया राइट. सो छोटा हो जाना, श्रिंक हो जाना, सिकुड़ जाना. ओके वेरी गुड. सो श्रिंक श्रैंक श्रंक. अब पीयूष आपका कैमरा ऑफ नहीं होना चाहिए बेटे. श्रिंक श्रैंक श्रंक. नेक्स्ट वर्ड दैट वी हैव इज शट. शट करते ना, शट द डोर. सो शट रिमेन्स सेम. शट शट शट. सिंग सैंग संग. ठीक है. नेक्स्ट इज सिंक. सिंक हो जाना मीन्स डूब जाना राइट. सो आई टोल्ड यू दिस थिंग. मैंने आपको दो वर्ड्स बताए थे डूबने के लिए. हु विल टेल मी बोथ द वर्ड्स? एक तो होता है सिंक और दूसरा वर्ड भी बताया था एक. हु विल टेल मी? मैम कैन आई टेल? यस सुक्षम. मैम ड्राउन. सॉरी मैम ड्राउन. वेरी गुड एक्सीलेंट सुक्षम. कैन यू टेल मी द डिफरेंस बिटवीन द टू? हम सिंक कहाँ यूज करते हैं, ड्राउन कहाँ यूज करते हैं? सुक्षम मैम ड्राउन में मैम एक इंसान डूबता है, मैम सिंक में थिंग्स डूबती हैं. यस वेरी गुड. सो ड्राउन वर्ड हम यूज करते हैं जब कोई लिविंग थिंग, कोई एनिमल हो सकता है या कोई पर्सन हो सकता है, जब वो पानी में अगर डूबता है तो हम ड्राउन वर्ड यूज करते हैं. ओके लेकिन सिंक वर्ड जब हम यूज करते हैं दैट इज यूज फॉर द नॉन लिविंग थिंग्स. ओके ऑलराइट. ये मैंने आपको पहले भी बताया था. वेरी गुड सुक्षम, यू हैव केप्ट दैट इन योर माइंड. नेक्स्ट इज शट. यस सॉरी. द नेक्स्ट वर्ड इज सिट. सिट सैट सैट. देन वी हैव स्लीप. स्लीप स्लेप्ट स्लेप्ट. स्मेल स्मेल्ट स्मेल्ट. नाउ कम टू पेज नंबर 93. सो नाउ हु विल टेल मी द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड फर्स्ट? सो वर्ड का मीनिंग कौन बताएगा मुझे? Yes, Ms. Ba. Ms. Ba. Wait a minute, bitte. मतलब होता है मैम जैसे हम भी जो सीड होता है मैम उसको हम पॉट में सो करते हैं मैम. Yes. मतलब कि उगाते. सो करना मतलब किसी चीज को बीजना या प्लांट करना, उसको मतलब जमीन में जब हम लगाते हैं जैसे सीड सो करना है ना. यस श्रीशा यू वांटेड टू आस्क समथिंग? मैम यस मैम. जो आपने सिंह का कहा आने सिंह का बताया था मैम, उसके साथ जो वर्ड था मैम उसका स्पेलिंग क्या है? किसके स्पेलिंग श्रीशा? मैम जिसका सुक्षम ने बताया था ड्राउन, दैट वाज DROWN ड्राउन. दैट वर्ड इज गिवन इन योर फॉर्म्स ऑफ वर्ब. इनिशियल जो पेजेस हैं, स्टार्टिंग के पेजेस हैं, वहां जहां डी के अल्फाबेट के वर्ड्स आ रहे हैं वहां पे ड्राउन वर्ड भी था और मैंने ये डिफरेंस तब बताया था जब हमने ड्राउन वर्ड किया था. Okay, now let us move further. Speak, spoke, spoken. Spend, spent, spent. Hiteshi, ma'am, something. ma'am, मुझे sow करनी मतलब समझ आया. Sow करना बेटा. He sowed the seeds. आपने साइंस में पढ़ा नहीं sow word? जमीन में किसी चीज को दबाना means उसको उगाने के लिए sow करते हैं जब हम. Remember, साइंस में पढ़ा होगा. You must have read this word in science also. So next is spin. Span, spun. Spin करना मतलब किसी चीज को spin करते हैं ना, गोल गोल घुमाना.
ठीक है, सो इट वुड बी स्पिन स्पैन स्पन. स्प्रेड विल रिमेन सेम अगेन, स्प्रेड स्प्रेड स्प्रेड. स्टैंड स्टूड स्टूड. स्टील, स्टील करना मतलब चोरी करना, सो इट वुड बी स्टील स्टोल स्टोलन. स्टिक, नाउ होल्ड टेल मी द मीनिंग ऑफ द वर्ड स्टिक हियर क्विकली, जल्दी से बताना मुझे. मैम क्या नाम है? नो द चाइल्ड हु हैज नॉट ऑलरेडी स्पोकन एनीथिंग. जस्ट वेट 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 वेट, लेट मी सी. मैम भाविक विल टेल मी. भाविक बेटे नो बेटे भाविक यस भाविक गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग बेटे, क्विकली प्लीज. स्टिक का मतलब चिपकना. चिपकना या चिपकाना, ठीक है, उससे स्टिक कर देना, राइट. सो यहाँ पे स्टिक जो है दैट इज अ वर्ब, उसका मतलब होता है चिपकाना या चिपकना. एंड द अदर स्टिक दैट वी हैव इज दैट इज अ नाउन. जो स्टिक होती है ना वुड का, जो एक लंबी सी डंडी होती है, दैट इज अ स्टिक एज अ नाउन. अभी यहाँ पे हम एज अ वर्ब कर रहे हैं. नेक्स्ट इज स्ट्राइक. स्ट्राइक करना, विल टेल मी स्ट्राइक करना. ध्रुव गुप्ता, यस ध्रुव गुप्ता विल टेल मी. ध्रुव गुप्ता क्विकली टेल मी व्हाट इज स्ट्राइक बेटे. स्ट्राइक वर्ड का मीनिंग पता है आपको क्या होता है? कैन आई टेल? वेट अ मिनट, लेट मी, आई एम आस्किंग हिम. नो ध्रुव बेटे बोलिए बहुत जल्दी से. ध्रुव गुप्ता आई होप यू आर देयर इन द क्लास. आई कैन सी योर नेम. वेरी नाइस. सो आई विल रिमेंबर दिस थिंग एंड यू विल नॉट बी अलाउड टू अटेंड द नेक्स्ट क्लास नाउ. राइट, मैं आपको एंटर नहीं कराऊंगी नेक्स्ट क्लास में. जस्ट वेट अ मिनट बेटे. आदिल, आदिल विल टेल मी. यस आदिल, आदिल क्विकली अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी द मीनिंग ऑफ द वर्ड स्ट्राइक. इवन इफ यू डोंट नो अनम्यूट योरसेल्फ एंड से मैम आई डोंट नो. डोंट वेस्ट द टाइम बेटे. आदिल चड्डा, यस व्हाई योर कैमरा इज ऑफ. आदिल नाउ यू टेल मी व्हाई योर कैमरा इज ऑफ. पहला मुझे ये बताइए आदिल, why your camera is off? Give me the reason for that. Sorry, ma'am. Sorry, नहीं आदिल, आपका कभी भी कैमरा ऑन नहीं होता. Never. Never. अभी भी आप कर नहीं रहे कैमरा ऑन. Still your camera is off. This shows how much manners do you people have. कि the teacher is continuously speaking out your name and I'm telling you कि आपका कैमरा कभी ऑन नहीं होता. Still you are not switching on your camera. स्ट्राइक मीन्स किसी चीज पे स्ट्राइक करना मतलब मारना. सो स्ट्राइक स्ट्रक स्ट्रक. स्टडी स्टडीड स्टडीड. स्वियर, स्वियर करना मतलब कसम खाते हैं ना आप. आई स्वेयर बोलते ना, आई स्वेयर मैंने ऐसे नहीं किया. सो आई स्वेयर, स्वेयर इज कसम खाना. स्वेयर स्वोर स्वॉर्न. स्विम स्वैम स्वम. प्लीज लुक एट योर बुक्स एवरीबॉडी. टेक टुक टेकन. टीच टॉट टॉट. एंड टॉट के स्पेलिंग ध्यान से पढ़ेंगे. नेक्स्ट इज टेल टोल्ड टोल्ड. Think, thought, thought, throw, threw, thrown, thrust, thrust होता है किसी को push करना, धक्का देना. Thrust, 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 tie करना, बांधना, tie, tied, tied, use, used, used, wake, woke, woken, और wake, waken, won, दोनों ही ठीक है. Last is, next is wear, wear, you are wearing something, wear, wore, wore, weave, wove, woven, weep, rona, weep, wept, wept, win, won, won,